हेलो, वेलकम टू किड्स लर्निंग एंड फन। वॉवल साउंड ए और ई के वीडियो के 3 लेटर्स वर्ड्स के वीडियो मैं आपको बता चुकी हूँ। अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप पता कर सकते हैं या देख सकते हैं। थर्ड आता है वॉवल लेटर आई। इसका 3 लेटर वर्ड्स आई डी से बनता है विच, विद, हिट, किड, डिड। आई टी से बनता है हिट, सिट, पिट, हिट। आई एन से बनता है विन, पिन, बिन, टिन। आई जी से बनता है बिग, विग, जिग, पिग। आई पी से बनता है टिप, निप, सिप, लिप। और आई बी से बनता है फिब, फिब, हिब, रिब। ये 3 लेटर वर्ड आई से बनने वाले 3 लेटर वर्ड्स हैं। इसकी वर्कशीट हम यहाँ पर देखते हैं। फर्स्ट इज मेक द वर्ड्स। मैंने यहाँ पर एक सर्कल में आई टी लिख दिया है और इससे बनने वाले अल्फाबेट मैंने बाहर लिखे हैं और हमें इसको मिला के 3 लेटर वर्ड बनाना है। जैसे एच को आई टी से मिलाया तो क्या बना, हिट बना, HIG। और बच्चे को फोनिक साउंड से बोलने दो, ह ई ट, हीट। ऐसी एस है, एस से क्या बनेगा, स ई ट, सीट। प ई ट, पीट। ओके, एंड नेक्स्ट इज कंप्लीट द वर्ड। ये मैंने फिल इन द ब्लैंक्स रखे हैं और आप इनको आई से भरना है और बोलने के साथ में। लिड, मिड, हिड। तो हमने आई फिल किया तो इसको बनना है ल ईड, लीड, म ईड, मीड, ह ईड, ईड। इस तरीके से ये वर्कशीट आप करवा सकते हैं। थर्ड आती है करेक्ट डिफरेंट वन। हमको जो भी इसमें डिफरेंट है उसको करेक्ट करना है। जैसे पिन, डिप, सिप। इसमें आई टी और आई टी इट का साउंड आ रहा है और इसमें इन का साउंड आ रहा है, तो हमें पिन को टिक करना है। नेक्स्ट इज डिप, रिब, हिट। तो कौन सा डिफरेंट हुआ, दिस वन। हिट, सिप, हिड। तो सिप का साउंड डिफरेंट आ रहा है। फोर्थ इज मैच टू देयर पिक्चर्स। यहाँ मैंने कुछ पिक्चर्स ड्रॉ किए हैं और उनके मैंने जो वर्ड्स होते हैं वो मैंने उनके सामने नहीं लिखे हैं, ऊपर नीचे लिखे हैं और बच्चे को ये मैच करना है। ये क्या है, आइस। तो बच्चे को पढ़ने दो, ई स ई, आइस। इसका आई भी प्रोनाउंस होता है। ये मैंने फोनिक साउंड की वीडियो में पहले शेयर किया हुआ है कि आई का जो साउंड होता है वो ई और सेल्फ आई भी होता है। तो आई स ई, आइस। तो ये आइस यहाँ से हमने इससे मैच कर दिया। इग्लू, ई ग ल उ, इग्लू। तो ये बच्चे को पढ़ने से पता चलेगा कि कौन सा वर्ड कहाँ पर लिखा है और किससे मैच करना है। नेक्स्ट इज अनस्क्रैम्बल द नेम ऑफ द पिक्चर्स। मैंने यहाँ पर ये पिक्चर्स बनाए हुए हैं और इनके जो वर्ड हैं वो मैंने यहाँ लिखे हैं, बट इनको मैंने स्क्रैम्बल किया हुआ है। इनको हमें अनस्क्रैम्बल करना है। जैसे ये इंक है पर मैंने यहाँ पे इंक नहीं लिखा है, KIKNI। तो बच्चे को बनाने दो इंक। तो ई पहले आ रहा है, फिर ई ना आ रहा है और फिर के आ रहा है। ओके, इस तरीके से वो इसको सही करके यहाँ लिखेगा। तो ये क्या हुआ, इंक। नेक्स्ट देखते हैं। ये यहाँ पर मैंने एक बिन बनाया है और यहाँ पर इसको मैंने उल्टा पुल्टा लिखा है। तो इसको कैसे बनाना है, बिन को क्या बनाना, प। तो पहले प आएगा, फिर पी का आई आएगा और ना आएगा, बीन। इस तरीके से हमें कंप्लीट करनी है। ये पीन, ये पीक। ये हमारी 5 वर्कशीट हुई हैं आई की 3 लेटर वर्ड्स की। आप ये बच्चों के साथ बैठ के करें और उनको साउंड के साथ में पढ़ने दें, जिससे कि उनकी रीडिंग पावर बढ़ेगी, उनको रीडिंग करना आएगा। ओके, और मैंने ए और ई की वीडियो भी पहले दी हुई है, आप उनको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं।
और मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसी से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। ओके, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।